One, two, three, 1, 2, 3. Welcome to the season. मैंने ना एक रैप बनाया था, एक मैं और एक तू, दो लफ्जों की है ये कहानी। दो लफ्जों की है ये कहानी, यहाँ मिला राजा एक मिली रानी। जिनकी वाइफ थी जनता दीवानी, जिनकी वाइफ की थी जनता दीवानी, लेकिन ये सफर में नहीं उन्हें मिली आसानी। उनकी बातों की दुनिया दीवानी। रानी दूर कहीं दिल में रहती, राजा दूर कहीं दम में रहता है, लेकिन रानी की शिकायत वो बात नहीं करता है। दम से था राजा, दिल से थी रानी, दो लफ्जों की थी ये कहानी।